भाई अभी हम हैं गणदेवी। अभी अपना ट्रैक्टर लोड हो रहा है। अभी अपन आए थे जेरोक्स करने। देखते हैं अभी कितना है। दोनों के दोनों अभी चलते हैं घर पे। तो अभी लोड हो चुके हैं, अभी घर पे जा रहे हैं। तो अभी धीरे धीरे लेके जाना पड़ेगा, कटो कट आए हैं। तो अभी 3 दिन के बाद इनका मुहूर्त हो चुका है। दोनों के दोनों रेडी हो चुके हैं अभी।